हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आपका नेचुरोपैथ हकीम अली असगर। दोस्तों, आज हम सूखी खांसी के लिए एक छोटा सा तोहफा लेकर के आए हैं। बड़े सारे व्यूवर्स की फरमाइश थी कि हकीम साहब सूखी खांसी के लिए कोई छोटा सा नुस्खा बताएं जो बहुत जल्दी आराम करने वाला हो। दोस्तों, आज हम लेकर के आए हैं एक छोटा सा नुस्खा और तोहफा आपके लिए सूखी खांसी के लिए, जिसमें जो है बलगम ना आती हो, गले में खिचखिच होती हो। आपको करना क्या है दोस्तों, सबसे पहली चीज आपको 25 ग्राम ये काली मिर्च चाहिए। देख रहे होंगे आप, इसको ब्लैक पेपर भी कहते हैं। उसके बाद 25 ग्राम ये सौंठ का आटा चाहिए आपको, अदरक, सूखे हुए अदरक का जंजर। उसके बाद दोस्तों ये चाहिए आपको अमोनियम क्लोराइड, ठीक है। इसको नौशादत ठीकरी भी कहते हैं, अमोनियम क्लोराइड भी कहते हैं। ये बहुत सस्ता होता है। अगर ये ना मिले तो दोस्तों आप काला नमक 10 ग्राम डाल दें। अगर ये मिल जाए तो ये 10 ग्राम डाल दें। आपको करना क्या है, तीनों चीजों को बारीक सुपूक पाउडर बना करके इसमें शहद मिला करके गोलियां बना लें। इसको चूसते रहें, लेकिन इसके बाद आपको 1 घंटे तक पानी नहीं पीनी है। चलो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें, लाइक करें।